यहाँ पे हाँ सफाई हो गई आपकी। ऊपर करना, ऊपर ऊपर हाँ थोड़ा सा और ऊपर, और थोड़ा सा और ऊपर। थोड़ा सा और ऊपर करना, ऊपर। यहाँ पे हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा ये टर्न करें फेस को, हाँ फेस को टर्न करें ऐसे ऐसे ऐसे। हाँ क्लोज ऐसे आंखें बंद करना। हाँ अब थोड़ा सा वहाँ पे हाँ ऐसे। सफाई हो गई आपकी, हो गई आपकी सफाई। सनी सनी बाबा, सनू क्या हुआ? सनू सनू सफाई करवा ली आपने अपनी है? यहाँ करूँ? अच्छा और करूँ? अच्छा अच्छा चल यहाँ पे करते हैं, करके कर ली सफाई आपने? पानी पीना है? कर ली मैंने कर ली है। कर ली मैंने सफाई। उस तरफ करना थोड़ा सा फेस, हाँ यूं यहाँ पे ऐसे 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 ऐसे। कहाँ जा रहे हो? अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हिना साबरे एक दफ़ा फिर आपको अपने चैनल पे वेलकम करती हूँ। तो गाइस आपने देखा होगा सनी जो है वो अपनी सफाई कर रहे हैं और इनको इनकी फीट के बाद मैंने हल्का सा उसी गर्म पानी से इनको इनकी चोंच और इनके पेट के पास से जो है वो साफ़ करवा लेती हूँ। तो मैं भी टिश्यू पेपर से साफ़ कर लेती हूँ और आप ये खुद अपनी सफाई भी करते हैं। माशाल्लाह से बड़े हो गए हैं तो अपनी सफाई ये देख रहे हैं आप, कहीं भी दाना गिर गया या कुछ भी है तो इनकी डेली की रूटीन है कि ये अपनी सफाई करते हैं। सनी सफाई हो गई? सनू कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो सनू? ये देखें, ये एक्सरसाइज भी हो रही है, ये एक्सरसाइज भी हो रही है और ये सफाई भी हो रही है। सनी सनी सफाई करो आप। सनू सनी सफाई हो गई आपकी? अभी मेरे पास आना है आपको। अभी रुक जाओ, अभी रुक जाओ। आप कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो?